चलते ये है ना ऑरगेनिक है, ये कोई कैमिकल नहीं है, कुछ होर दवाइया नहीं पाई हुई है, बहुत वधिया कारोबार है। ਗੋਰਿਆਂ ਦਾ ਜੋ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੈਲਥ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ। ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੰਨਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਡੀਪ ਫ੍ਰਿਜ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਠੰਡਾ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੰਡਾ ਜੂਸ ਮਿਲੂਗਾ ਜੀ ਬਿਨਾਂ ਵਰ। ਅਤੇ ਜੋ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਮਿਕਸ ਫਰੂਟ ਜੂਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆਗੇ ਇੱਧਰ ਜੂਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਫਰੂਟ ਪਾ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਨੀ ਐਪਲ ਦਾ ਜੂਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਂਵਲਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੀਵੀ ਦਾ ਜੂਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਾਈਨਐਪਲ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ੂਗਰ ਐਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਆਪਾਂ ਗੰਨੇ ਨੂੰ ਇਹ ਮਿੱਠਾ ਮਿੱਠਾ ਪਾਣੀ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਸੰਦੀਪ ਜੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ 12 ਸਾਲ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਤੁਸੀਂ ਰਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਇੱਥੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ, ਕੀ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੱਖਰਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਕੀ ਹੈ? ਬਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੇਲ ਆ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦਿਹਾੜੀ 3000 ਪਲੱਸ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜੀ ਪਾ ਲੈਂਦੇ। ਬਟ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਆ ਵੀ ਜੋ ਕੁਆਲਿਟੀ ਨੋਰਮਲ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕੇ, ਨਾਲੇ ਬੰਦੇ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਕੁਆਲਿਟੀ ਜਾ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਤੋਂ ਸਾਈਕਲ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਹੈ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ। ਵਿਦੇਸ਼ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਛੱਡ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਿੰਡ ਆ ਕੋਟ ਨਾਭਾ ਤੋਂ 7-8 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਆ, ਜੋ ਕਿ ਔਰਗੈਨਿਕ ਖੇਤੀ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ, ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਸ ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਬੱਸ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ। ਨਾਭਾ ਦੇ ਬੱਸ ਵੱਖ ਵੱਖ ਚੌਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇਸ ਬੱਸ ਨੂੰ ਲਗਾ ਕੇ ਜੂਸ, ਹਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਜੂਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੰਦੀਪ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਧਰਤੀ ਛੱਡ ਨਾਭੇ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਾ ਸਾਧਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੁਹੱਈਆ ਕੀਤਾ, ਨਾਭਾ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਹੋਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੇਧ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਜੋ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਛੱਡ ਨਾਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਈਟਮ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਫੀ ਉਤਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਸ ਜੂਸ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਗੱਲ ਗੰਨੇ ਦੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਗੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਔਰਗੈਨਿਕ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਖੇਤੀ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਕੋਈ ਸਪਰੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਗੰਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੂਸ ਆ ਇਹ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ। 4 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਸੰਦੀਪ ਕੋਲ ਪਿੰਡ ਕੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਨੇ ਇਹ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਹੋਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸੇਧ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਜੂਸ ਦਾ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਮਗਰ ਬੱਸ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਉਹ 'ਤੇ ਵੀ ਕੀਮਤ ਲੱਗੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਔਰਗੈਨਿਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੈਮੀਕਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕੁਛ ਹੋਰ ਦਵਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗਈਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਇਹ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵਧੀਆ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਾਰੋਬਾਰ। ਓਕੇ, ਠੀਕ। ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ 12-13 ਸਾਲ ਲਗਾਏ, ਹੁਣ ਨਾਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਜੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਵੀ ਬਾਹਰਲੀ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੀਏ? ਇਹ ਹਾਂਜੀ, ਵੈਸੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੀਏ, ਬਟ ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਆਪਦਾ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰੀਏ, ਵਧੀਆ ਹੋ ਚੱਲ ਸਕਦਾ, ਆਪਣਾ ਦੇਸ਼ ਵੀ ਸੁਧਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਵਧੀਆ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਮੈਸੇਜ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਆ। ਅਸੀਂ ਸੰਦੀਪ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੰਦੀਪ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਬਿਜ਼ੀ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗਾਹਕ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਗਾਹਕਾਂ ਨੂੰ ਜੂਸ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੋ ਮਿਕਸੀਆਂ, ਤੀਸਰੀ ਮਿਕਸੀ ਇੱਧਰਲੀ ਸਾਈਡ ਲਗਾਈ ਗਈ ਆ, ਪਰ ਗੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਤਾਜ਼ਾ ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਪਰੇ ਜਾਂ ਕੀਟਾਨਾਸ਼ਕ ਦਵਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ। ਬਸ ਵੀ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਹਣੇ ਸੁਚੱਜੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਬਸ ਨਾਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਫਰੂਟ ਆ ਜਿਹੜਾ
वह इत्थे लिया के नौजवान जूस नाभा दे विच कई गेट ने जिस तरह बौड़ा गेट हो गया मैस गेट हो गया ये गेटों के उपर बस समय समय से लगाई जाती है कितने एक घंटा कितने दो घंटे नौजवानों तो इस डिमांड भी की जाती है असी बस के जाके जा कोशिश करांगे जा संदीप जी बाहर ही आ सकणगे। बिल्कुल असी संदीप दे नाल भी गलबात करांगे जो कि 12 13 साल आ जिहड़ी विदेशी धरती ते गोरियां लई कम करके आए पर हुण उन्होंने पंजाब दे विच जिहड़ा अपना कारोबार शुरू किया उन्होंने लगभग 4 एकड़ दे लगभग जमीन आ उस दे विच सब्जियां दा काम भी और कमाद दा काम भी जिहड़ा किया गया। संदीप जी किस तरह देख रहे हो हुण तुसीं पंजाब दी धरती ते हो पहलां विदेशी धरती ते भी काफ़ी काम आ जिहड़ा गोरियां दे प्रति तुसीं किया पर हुण तुसीं किस तरह देख रहे हो? हांजी वीर जी सति श्री अकाल जी भाई जी पहला तो धन्यवाद भीरे दोबारा तुम फिर अच्छे मैंने मौका दिता तो बहुत वधिया भीरे पहला थोड़ा मैं दसी है कि पहला मैं 12 साल मैं सऊदी अरब अमेरिकन कंपनी जॉब किए थे है ना तो उत्थे ड्राइविंग करते उत्थे गोरियां का जो लाइफ स्टाइल देखा है ना कि ज़्यादातर वो थोड़ा जहा हैल्थ कॉन्शियस होंगे है ना तो उन्होंने नाल रह के यानी मैनू भी यही लगे भी क्यों ना भी आप भी थोड़ा जहा हैल्थ वाले अं चीज़ा बनाईए जिन साढ़े हैल्थ बारे यानी सोचा जाए है ना तो उस चीज़ में आके जी आप क्योंकि अपने फूड सूँ पता ही है हूँ अजक सब पेस्टिसाइड वगैरह ज़्यादा पै जाता है ना जिन्हें भी अपने फसल जो भी आँदी है तो मैं एक वक्री सोच लैके आया बहरों तो आप अपना 4 तो 5 एकड़ का अपना फार्म है इस रोड से नाभा टू सीट वाला रोड से तो वेद आप 5 एकड़ हूँ ऑरगैनिक शूगर केन कर रहे हैं पहले 2.5 एकड़ से 2.5 एकड़ हूँ बधा रहे हैं तो उदो आप शूगर केन हो गया जी विद फ्रूट तो उस तो बाद अपना गुड़ शक्कर हो गया जी तो उस तो बाद अपना शिरका हो गया जी तो बहुत वधिया रिस्पोंस आ भीरे लोगों का बहुत वधिया जी। संदीप जी जिस तरह गन्ने की गल की है तुम गन्ने का जूस दिंदे हो गन्ने का जूस है जो सेहत के लिए एक बहुत ही लाभदायक आ काफ़ी दूरों दूरों तुहाडे कोल लोग गन्ने का जूस जिस तरह खिलाड़ियां चलते हैं उत्थे पर साफ सुथरा तो नहीं मिलता जूस यही चीज़ मैं देखी है जी बाहर क्योंकि जो आप बाहर वाल देखते हैं ना बाहर जो कि गन्ने का जूस आ ना उन्हों बहुत वधिया टॉप के जूस बारा के रेस्टोरेंटा के जानी वरत्या जाता वा बट अपने उही चीज़ आ आम नॉर्मल खिलाड़ियों से अपने जूस की सेल होंगे जब कि मक्खियों की तुम्हें पता ही है कि ना कि साफ सफाई ये हूँ अपने को इधर तुम दिखाओ माड़ा जहा वन टाइम क्रशिंग मशीन लगी हुई हैगी जी एक बार से आप गन्ना पा के जूस में क्रश करके बाहर कर दें तो बिल्कुल ये छिलका भी डैमेज नहीं होंगे है तो जिस तरीके आप गन्ने की पूरी सिल के आनंद माण देंगे गन्ने जूस चूपण का तो उदा का जूस आपको मिलता भीरे तो गर्मियों के अपना यह अपना लिखा पहले ही ऑरगैनिक सूस जूस विदाउट शूगर विदाउट आइश तो अपना गर्मियों के गन्ने ही आप डीप फ्रिज रख के ठंडा कर दिया करना तो अपना गर्मियों के ठंडा जूस मिलेगा जी बिना बर्फ तो जो आप इधर मिक्स फ्रूट जूस बनाने गए इधर जूसर के फ्रूट पा के बनाने तो ये यानी एप्पल का जूस हो गया ऑरेंज हो गया आंवला हो गया कीवी का जूस हो गया पाइनएप्पल का हो गया तो ये आप कोई भी शूगर ऐड नहीं करते आप गन्ने मिठा मिठा पान मिक्स करके तो वे बनाने जी सर। संदीप जी जिस तरह तुम 12 साल सऊदी अरब तुम दस सऊदी अरब से रहे हाँ उत्थे की कमाई का इतने की कमाई का की फर्क है कि नज़ारा वखरा नज़ारा की है? नहीं नज़ारा तो जी इतने आपकी कमाई का वध नज़ारा आता जी उत्थे आए हैं भी आप किसी के थले काम करते इतने अपना काम आ जी तो नाल मेरे मेरा ब्रदर है तो ये मेरे नाल काम करते हैं इन्हों का भी हूँ दिल करता कहने अभी बाहर नहीं जाना इतने वधिया नज़ारा जी। हाँ जी कि सेल है जी डेली होंगी उत्थे की कमाई का तो इतने की कमाई का की अंतर है जिस तरह होर नौजवान भी काफ़ी जमीना बेच के विदेश की धरती का रुख करते हैं पर तुम वापस आए नहीं सेल बहुत वधिया जी क्योंकि हजे साडा स्टार्टिंग टाइम आ जी बाकी हूँ जो महीना भी थोड़ा पता नवंबर का महीना चल रहा है ना थोड़ा सर्दियों का महीना चल रहा है बट बहुत वधिया सेल है जी असं बहुत वधिया दिहाड़ी 3000+ आराम नाल जी पा लें जी डेली 3000 रुपया डेली का जी 90000 रुपया महीना हो गया उत्थे इन्ना पाओ नहीं पाते हो? हाँ जी उत्थे भी इन्ना सी बट ये अपने काम का आनंद वखरा अज तो स्टार्टिंग है जी क्योंकि गर्मियों के यही सेल ज़्यादा होनी है क्योंकि हुण तुहानूं पता ठंड का मौसम आ रहा है ना बस तैयार की है बस से भी काफ़ी पैसा का खर्च आया होना ट्रैक्टर चलो तुहाडे घर दा ती है ना बस से कितनी कीमत है जी इस बस में तैयार करने के खर्चा तो किया गया की सहूलत ने इस बस के चलती तो चलती फिरती दुकान ही कहा जा सकता? हाँ जी सर ये बस से अपना 6 से 7 लाख रुपया हुण तक लग चुके आने वाले टाइम के आप जिम्मे हूँ कोई मक्खी थोड़ू आप थोड़ी थोड़ी दिखती है ना अपने शीशा बंद करके ये AC ला देना आप कि मुंडे अंदर बाहरली फीलिंग लैके काम कर जाने है ना तो कि मक्खी भी अंदर ना जाए है ना तो बहुत वधिया ये ना है भी आपको कोई कोई जगह रेंट पर लैन की लड़ नहीं हैगी है ना जिते सा जिते कोई मार्केट आ जिस तरीके हूँ चौंक पैंता है ना बौड़ा गेट का इतने हर बंदा आता देखता तो बहुत वधिया रिस्पोंस इतने लोगों का।
इस तरह किहड़े किहड़े चौंकां दे विच ज़्यादा डिमांड आ नाभा दे विच? कई बार चलो हुण तुसीं एक महीने तो शुरू किया काम, यह पहला तुहाडी खेती असीं फसल ही दिखाई थी, कमाद भी दिखाया थी, घीए की फसल, भिंडी वगैरह सारा ऑरगैनिक तैयार की जाती थी, पर नौजवान जो तुहाडे पिंड दे तुहानूं गन्ने की होर भी ज़्यादा लोड पऊगी, चार एकड़ नाल तां तुहाडा सरना नहीं? हाँ जी, लोड पऊ जी। मैं हुण मेरे चाचा जी दो भी लवा रहा जी मूहरे गन्ना, तो नाल मेरे दो चार मित्र आ फ्रेंड आ, उन्होंने भी आप दो एकड़ गन्ना गाह नाल ऐड ऑन करा रहे हैं, क्योंकि आप गुड़ शक्कर का काम भी करा नाल, एक तो जूस का काम हो गया जी अपना, उस तो अगर गुड़ शक्कर हो गया जी, तो गुड़ शक्कर लिए आप उत्ते फार्म की घलाड़ी ला रहे, तो एक सेम जूस बार यदि कॉपी आपे फार्म की बना रहे जी, जो नाभे टो सीट वाले रोड से फार्म अपना, तो उत्तर आप पूरा फैमिली सिटिंग के लिए चेयर वगैरह ला के उत्थे बना रहे जी। एक वड्डा होटल बना दोगे, खुला होटल, लोग आनंद माणगे गर्मियों के आके उ बैठने ना? हाँ जी हाँ जी, तो होटल तो चलो आप नहीं कहते, एक आप ओल्ड लुक का बना जी, आप बंदा जाने थोड़ा जहा महसूस कर रखे भी हाँ मैं नेचर के नाल जुड़े हैं जी, उस तरीके का मैं बना जी। उ कितना औखा लग रहा उधरले कारोबार का, इधरले कारोबार का? नहीं सर, बहुत वधिया जी, कोई औखा नहीं लगता, क्यों जी पहले दिन तो आप कम करते आ रहे हैं ना, छोटे पहला फादर साहब नाल किराए का कम करते, जब तो अभी प्लस टू की आ, जब तो अं कम च हैं जानी, मैंने कोई औखा नहीं लगता, कोई जो बंदा कम करता उन्हूं तो कोई औखा नहीं लगता, जिन्हें कम नहीं करना फिर उन्होंने औखा ही औखा जी। बिल्कुल, नौजवान तो थोड़े इस कारोबार में वेख के आते होने ना, भी किस तरह का संदीप सिंह ने जोड़ा कम तोरिया बहुत वधिया, गाहक भी वधिया आने के, रेहड़िया तो साफ सुथरा जूस वगैरह तो मिलता ही नहीं? ना हाँ जी, नौजवान बहुत जुड़ रहे हैं जी, मैंने डेली तीन चार फोन आ मुंडिया के, जेडे कहें यार असं भी यह कम शुरू कर, मैं कहना भी तुम स्टार्टिंग करो, किस तरीके की भी कोई गाइडेंस दी, जिन्ना मैंने पता जानी है ना आप नाल हेल्प करांगे, तो बहुत वधिया लोगों का परिवार का कारोबार भी एडजस्ट होता, परिवार के मैंबर भी एडजस्ट होते हैं, कितने होर नौकरी करने की लोड़ नहीं पैंदी, जिस तरह तुम सारा परिवार आ इस किते दे नाल जुड़ लिया? हाँ जी सर, सारा परिवार जी नाल जुड़िया होया, हुणे मेरे चाचा जी का लड़का ब्रदर आ जी मेरा, यह इतने मेरे नाल आ जी, फादर साहब अपने खेत ने जी, उत्ते एक मेरा होर वर्कर रखा हुआ जिहड़ा कि डेली गन्ने नूं साफ करता, साफ करन तों बाद फादर साहब साडे कोल इत्थे गन्ना दे, जानी तकरीबन सारा परिवार जुड़ गया जी नाल। कई बार जिस तरह कोई गाहक आ जाता कहिंदा रेट घट कर लो, थोड़ा रेट वधदा जी, बाजार च घट आ जी, इस तरह का भी हुंदा तां होगा? नहीं नहीं, साडे कोल इह तां उल्ट हुंदा जी, असीं सानूं कहिंदे यार तेरे वाली चीज़ तां कहिंदे चंडीगढ़ असीं 100 रुपये च पीने, तू कहने सानू 30-40 रुपये चाहिए जाना, कहने भी आह क्वालिटी सेम तेरी, वे उल्ट चलते जी, जी तुम सवाल किया भी रेट घट कर, बट सू कहना यार तुम आह रेस्टोरेंट वाली चीज़ सू नॉर्मल रेटा दे जाने, बट मेरी एक सोच आ भी जो क्वालिटी नॉर्मल बंद तक जाए है ना, साइकिल वाले बंद तक भी क्वालिटी जाए, क्योंकि क्वालिटी तो साइकिल वाला बंदा तो रह जाता यार, जो मिडल क्लास चाहता, वो उस करके मैं ये सैटअप किया जी। एक बेनीफिट तो ज्यादा होर भी है, जिस तरह थोड़े घर की एग्रीकल्चर लैंड है तुहाडे घर की आ, है ना, जे आपां नूं ठेके ते लैके करनी पैजे फिर तो बड़ी मुश्किल आ, तुहानूं रेट भी वधाउणे पै सकदे। हाँ हो सकता जी, बट आपां आपदे हिसाब नाल रखिया जी, भी आपां हर एक दे जानी मेरी जिहड़ी सोच आ भी नॉर्मल बंदे तक भी जाए है ना, चलो अपना अपना हुंदा हर एक बंदे दा, बट मैं संतुष्ट हाँ जी इत्थे इन्ने रेट दे विच। किन्ने क नौजवान ने जिहड़ा जूस का इस्तेमाल करन आउंदे ने, जूस पींदे ने, बड़ा नज़ारा आउंदा जूस पीण दा है ना? साडे कोले जदों तुसीं ला देने जी सानूं टाइम नहीं मिलदा जी, शाम तक असीं तकरीबन 10 बजे आए हुए जी, 10 बजे तो लैके 8 बजे तक होंने असीं उरे आने, 10 बजे तो लैके 4 बजे तक आ बॉर्डर गेट होंने जी, 4 बजे तो लैके असीं 8 बजे तक पटियाला गेट से होंने, जबकि पटियाला गेट सानू स्पैशल बंदे लैके गए ने जिम वाले मुंडे, कहने यार तुसीं पटियाला गेट लाया करो, तो सानू टाइम नहीं मिलता जी बिल्कुल भी, रोटी का खाने का भी टाइम मिलता। संदीप जी, जिस तरह तुसीं उत्थे विदेशी धरती से किन्ने घंटे काम करते थे, इत्थे अपने लिए किन्ने घंटे काम करते? तो उत्थे भी वीर जी असीं 12 से 14 घंटे काम करता सी, मैं तो इतने भी 12 से 14 घंटे काम करते हैं, आपां स्केजुअल सेम सोच जानी बाहरली रखी हुई है, हुण भी मैं भी बाहर भी मैं उत्थे सवेरे 3 बजे उठता सी, इत्थे मैं घंटा क लेट होना उरे 4 बजे उठता, यानी सोच सानू बाहरली रखनी पैनी है जे असीं उरे बाहरले तरीके नाल काम करना जी, यानी काम उ नहीं करते। क्यों मियाँ बीबी भी खुश होने, पूरे बच्चे भी खुश होने? हाँ जी सारे खुश ने जी, हूँ तो बहुत वधिया जी, सब कुछ फिर इस लाइन से लाऊंगे। हाँ जी हाँ, मैं सोच रहा जी मेरे गुड्डी है जी 1-7 साल की, मैं हो सके उन्होंने इधर एग्रीकल्चर वाले पास ही पाना जी, यूनीवर्सिटी वालों कोई हो कोई अफसर जो कोई ट्रेनिंग दे के भी अगर आने वाली जी नसल उन्होंने थोड़ा इतने। हाँ जी हाँ जी जरूर जी, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। संदीप सिंह जी जिन्होंने विदेशों की धरती छड पंजाब की धरती से आके अपना कमाई का साधन आ जिहड़ा शुरू किया, जिस तरह देख सकते हो तुसीं, असीं गाहकां दे नाल भी गलबात करांगे, किस तरह देख रहे हो जिस तरह नाभा दे विच जिहड़ी जूस दी रेहड़ी आ संदीप वल्लों लगाई गई आ ऑरगैनिक खेती दे जरिए? हाँ साहब, ये ना जिहड़ी जूस दी रेहड़ी लाई आ लैणा ने, यह बहुत वधिया उपराला इहनां दा, ते इह मुंडा संदीप मेरा क्लासमेट भी सी, तो बाहर जाने तो बाद 12-13 साल बाहर ला के आया, उस बाद फिर इंडिया वापस आया, इंडिया वापस आके ने अपने सारा ऑरगैनिक ही फसल ला लो, सब्जियां ला लो जी, तो गन्ने दी है वो भी सारा ऑरगैनिक कर रहे हैं, तो जूस की क्वालिटी भी बहुत वधिया जी, यदि बहुत सोहना काम कर रहा है जी।
ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਹੋਊਗਾ ਵੀ ਜੇ ਸੰਦੀਪ ਨੇ ਤੋਰੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤੋਰ ਕੇ ਦੇਖ ਲਈਏ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਦੀਪ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਮਿੱਤਰ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਗੰਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਹੋਰ ਕਰਵਾਵਾਂ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸੈਲਰਾਂ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਗੰਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਨੂੰ, ਵੀ ਇੱਥੇ ਇਹਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਵੱਧ ਸਕਦੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚੀਏ। ਬਾਕੀ ਸੰਦੀਪ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਕਰ ਬਣਦਾ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਨਿੱਜੀ ਦੋਸਤ ਆ ਸੰਦੀਪ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਵੀ ਮਨਾਂ 'ਚ ਫਰਕ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਤਕਨੀਕ ਦੱਸੂਗਾ ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਲੰਘ ਜੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੰਦੀਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਅੱਗੋਂ ਹੋਰ ਸਿੱਖੋ ਜੀ ਅਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਆ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵਧੀਆ ਹੋਵੇ ਜੀ, ਵਧੀਆ ਹੋਵੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਜੂਸ ਦਾ ਆਨੰਦ ਲੈਣ ਆਇਓ ਨਾਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੂਸ ਲਿਆ ਹੋਣਾ, ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਏ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ, ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ। ਰੇਟਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਹੀ ਦੇਖ ਲਓ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਆਲਿਟੀ ਵੀ ਰੀਅਲ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ, ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਔਰਗੈਨਿਕ ਖੇਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੰਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਘੀਏ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਆਲੂਆਂ ਦੀ ਫਸਲ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆ ਹਰ ਗਾਹਕ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਦਾ। ਜੇਕਰ ਇਸੇ ਜੂਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 100 ਰੁਪਏ ਦੀ ਆ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਜੂਸ ਦਾ ਗਲਾਸ ਆ ਜਿਹੜਾ 30 ਰੁਪਏ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਇਸ ਕਮਾਈ ਦਾ ਸਾਧਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੇਧ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਜੋ ਕਿ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਵੱਲ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਰੁੱਖ ਕਰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਪਲਾਸਟਿਕ ਟਾ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਪੈਕਿੰਗ ਆ ਉਹ ਸੰਦੀਪ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਆਮ ਖਿਲਾੜੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਜੂਸ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਸਮਾਨ ਦਾ ਅੰਤਰ ਆ, ਕਈ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਲਾਭ ਦਾ ਇੱਕ ਆ ਗੰਨੇ ਦਾ ਜੂਸ, ਪਰ ਆਨੰਦ ਬੜਾ ਆਇਆ ਇਸ ਜੂਸ ਨੂੰ ਪੀ ਕੇ। ਪਰ ਜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਹੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਸਾਧਨ ਕਰਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਿਹਾ ਰੁੱਖ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ ਲਈ ਨਾਭਾ ਤੋਂ ਹਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ।